आइए चले परम धाम स्टेशन की ओर के माध्यम से, जो वास्तव में परम पिता ने इस जीवात्मा के उद्धार के लिए, कल्याण के लिए, इसको जन्म मृत्यु के बंधन से मुक्त कराने के लिए, भवसागर से इस जीव को पार लगाने के लिए इस चैनल का निर्माण किया है, उत्पत्ति की है। जहाँ संसार में इस शरीर के लिए तरह तरह के सामग्रियों की, साधनों की उत्पत्ति की है, वहीं पर इस जीवात्मा के कल्याण के लिए जो वास्तव में आवश्यकता है, जो वास्तव में इस जीवात्मा को परमपिता का बोध कराने में सक्षम है, कोई तरीका नहीं, कोई मंत्र नहीं, कोई जाप नहीं, कोई योग साधना नहीं, कोई व्रत नियम संयम नहीं, किसी प्रकार से कोई भुलेखा नहीं, किसी प्रकार का कोई शंका, कोई भ्रम नहीं, जहाँ पर कोई कोशिश नहीं, कोई प्रयास नहीं, किसी और की आवश्यकता नहीं, क्योंकि संसार में जो भी कुछ प्रकट होता है उसके लिए इंसान केवल एक माध्यम होता है, बाकी सभी कुछ परमपिता की इच्छा से होता है। यदि कोई ये समझे कि मैं किसी और प्रकार से अपने लिए, अपने शरीर के सुख के लिए कोई वस्तु का निर्माण कर सकता हूँ, तो ऐसा संभव नहीं है। इस जीवात्मा के कल्याण के लिए परमपिता के संदेश पर्याप्त है। कोई और भी तरीका इसके अलावा इस जीवात्मा के कल्याण के लिए सक्षम नहीं है। पहले भी कई बार यही बात आ चुकी है। यहाँ से जो भी शब्द चलता है वो वास्तव में परमपिता का ही पैगाम है। इस जीवात्मा के उद्धार के लिए, कल्याण के लिए आप इसको समझते हैं। जो भी यहाँ से संदेश आए, इस जीवात्मा के उद्धार का ठेका किसी धर्म ग्रंथ ने नहीं लिया है, किसी पूजा पाठ, किसी भक्ति इबादत ने नहीं लिया है। इस पर विश्वास करना केवल परमपिता के संदेशों पर, यही इस जीवात्मा को वो शक्ति प्रदान करेंगे जो शायद हमारे अपने तरीकों से संभव नहीं हो पाएगी। इसलिए अगर कुछ करके कुछ प्राप्त करना पड़े, वो हमारे प्रयास होंगे। और हमारा प्रयास इतनी बड़ी सोच नहीं है। अगर ये सोच इतनी बड़ी होती तो आज किसी और आधारों की आवश्यकता नहीं होती, जो वास्तव में निराधार हैं। उनका कोई मजबूत आधार नहीं है। नहीं तो इस संसार में आज ये सब ना हो रहा होता जो हो रहा है। जब एक मजबूत आधार प्राप्त हो जाता है तो फिर इंसान तरीके नहीं अपनाता, प्रयास करता है उसको पाने की।
आज तरीके अपनाता है, परमपिता को जानने के तरीके अपनाता है। प्राप्त करने की बात नहीं है, अभी तो जानने के ही तरीके सही नहीं है। और हम अपने आप को तुच्छ समझकर उनको विशेषताएं देते हैं जो अभी जानने में लगे पड़े हैं। क्या हमारे अंदर वो नहीं जो उनके अंदर है? क्या हम वो सोच नहीं रख सकते जो वो रखते हैं? नहीं, इनकी आवश्यकता ही नहीं है। आप जैसे भी हैं, जहाँ भी हैं, परमपिता ने आपको अपने लिए सक्षम बनाया है। इस बात का विश्वास अपने आप में जगाइए। आज प्रत्येक मनुष्य इसी लाइन में लगा हुआ है। जिस प्रकार से एक व्यक्ति किसी दुकान पर काम सीखने के लिए जाता है और उसको कोई उसका उस्ताद काम सिखाता है, फिर वो सीखता है, फिर वो आगे किसी और को सिखाता है, फिर कोई और सीखने वाला आता है। बस इस संसार में यही सब चल रहा है। इसीलिए अंधकार से बाहर नहीं है। जिस दिन स्वयं अपने आप में ये भरोसा कर लें जो अभी मैसेज परमपिता के आदेश के अनुसार आप सभी तक पोस्ट किया गया है, मैं कौन हूँ, मैं कहाँ से आया हूँ, मुझे कहाँ जाना है। प्रतिदिन जब आप अपने आप में ये विचार करेंगे और वो क्या विशेष करना है जिसके लिए ये शरीर पाया है। बाकी सभी शरीर संसार में वही कर रहे हैं जो ये मनुष्य शरीर कर रहा है। चाहे जीव जंतु पशु पक्षी का ले लें, वही सब हो रहा है। वो नहीं सोचते मैं कौन हूँ, मैं क्या हूँ, मैं कहाँ से आया हूँ, मुझे कहाँ जाना है। वो भी नहीं सोचते और हम भी नहीं सोचते। एक दूसरे को देख पूजा पाठ भक्ति इबादत में लगे पड़े हैं, सत्संग कीर्तन में लगे पड़े हैं, नाम जपने में, माला जपने में, मंत्र जपने में लगे पड़े हैं। अपना विषय ख्याल नहीं है। इस जीवात्मा के विषय में नहीं सोचते, शरीर के विषय में सोचते हैं। इस मन की पूरी करते हैं, इस माया के विषय में सोचते हैं। यहाँ से जो संदेश आया है, परमपिता ने कहा है ये पत्थर की लकीर है, ये सफल है, ये सार्थक है। सत्य को किसी सहारे की आवश्यकता नहीं पड़ती। कॉन्टैक्ट नंबर आपको दिया है। एक अंधकार से बचने के लिए हमें अपने आप को चेतन करना होगा, अन्यथा जीवन चल रहा है वही अंधकार में। इतना गहरा अंधकार है जिससे निकलना परमपिता को धारण किए बिना मुमकिन नहीं है। संसार में अगर इस शरीर का भी दान कर दें, इसकी भी आहुति लगा दें, तो भी ये अंधकार दूर होने वाला नहीं है। अगर पूरा जीवन हम धुनी रमाने में लगा दें, मंत्र जाप करने में लगा दें, माला फेरने में लगा दें, योग साधनाओं में लगा दें, एक सांस भी फालतू इधर उधर ना लगाएं,
तब भी ये सक्षम नहीं है इस जीवात्मा के कल्याण के लिए। बेशक यहाँ पर दूसरा लाइव हो रहा है परमपिता के आदेश के अनुसार, लेकिन जितने भी लाइव परमपिता के आदेश के अनुसार हुए हैं उनमें ये बात महत्वपूर्ण है कि इस जीवात्मा का कल्याण तभी होगा जब हम अपने आप को चेतन करेंगे। क्या हम सत्संग कीर्तन करने से, पूजा पाठ योग साधनाएं करने से अपने आप को चेतन करते हैं? क्या कभी सोचते हैं बैठकर मैं कौन हूँ, मैं क्या हूँ, मुझे कहाँ जाना है, कहाँ से आया हूँ, मुझे क्या विशेष करना है? वही मनों के मनोरंजन, मन के लिए मनोरंजन होता है और उसमें मनोरंजन हुआ, उसके बाद वही सब कुछ, ध्यान नहीं गया। इस जीवात्मा की ओर को ध्यान करना सबसे बड़ा तप है, सबसे बड़ी योग साधना है।